हेलो दोस्तों, नमस्कार। देखिए, आज मेरे पास एक 4440 का एम्पलीफायर है दोस्तों। इसमें लाइन आता है दोस्तों, पर साउंड नहीं आता है। चलिए आज हम इसे सर्विसिंग करेंगे दोस्तों। इसमें क्या फॉल्ट है, चलिए पहले इसका स्पीकर हम जोड़ लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, लाइन आ गया, साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। वॉल्यूम भी पूरा 50 है दोस्तों, देखिए, पर साउंड नहीं आता है। चलिए इसे हम खोल के देखते हैं इसमें क्या हुआ है। देखिए दोस्तों, इसमें कितना धूल जमा है, पूरा धूल से भर गया है। चलिए पहले इसे हम साफ करते हैं, उसके बाद में देखेंगे जो क्या हुआ है। चलिए इसे खोल लेते हैं, इसका बोर्ड। देखिए दोस्तों, इसका बोर्ड तो हम निकाल लिए हैं। देखिए दोस्तों, इसका आईसी बहुत गर्म हो रहा है, पूरा हार्ड गर्म हो रहा है। ऑडियो भी नहीं आ रहा है। इस पर टच करने से ऑडियो आता है दोस्तों, पर ऑडियो भी नहीं आ रहा है। इसका मतलब इसका आईसी पूरा 100% जल गया है दोस्तों। चलिए इसका आईसी हम निकालते हैं दोस्तों। आईसी निकाल कर दूसरा आईसी लगाते हैं दोस्तों। आईसी निकालने से पहले दोस्तों पेस्ट अच्छा से लगा देना। देखिए दोस्तों, मेरे पास पंप है, इसी पंप के मदद से हम निकालेंगे। इससे प्रिंट नहीं खराब होता है दोस्तों, आईसी अच्छा से निकल जाता है। देखिए दोस्तों, आईसी हम निकाल दिए। चलिए नया वाला आईसी हम लगाते हैं। एक आईसी लग गया दोस्तों, दूसरा आईसी भी हम इसे चिमटी की मदद से मोड़ लेना दोस्तों, ताकि प्रिंट में समा जाए। चलिए इसे हम अच्छा से सोल्ड कर लेते हैं दोस्तों। हर एक ट्रैक अच्छा से सोल्डिंग करना दोस्तों, ताकि ड्राई कहीं पर ना रह जाए। ड्राई रह जाने से आवाज़ नहीं अच्छा आता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, हो गया। अब इसे हम कस लेते हैं, कस के तब चेक करेंगे। 4 बोल्ट अच्छा से टाइट करना दोस्तों, ताकि हीट ना हो गया आईसी। हीट होने से बचाता है दोस्तों आईसी को। चलिए इसे अब अच्छा से टाइट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, 4 बोल्ट टाइट हो गया। चलिए इसे अब बोर्ड में कस लेते हैं। कंप्लीट हो गया। बोर्ड में कसने के बाद अब हम चेक करेंगे।
देखिए दोस्तों हो गया। अब इसका बॉडी लगा लेते हैं। हो गया दोस्तों। चलिए इसमें हम लाइन जोड़ते हैं। FM mode। देखिए दोस्तों हो गया। इसका आईसी खराब था, एकदम अच्छा है। चलिए अब इस दूसरा आईसी में हम जोड़ के देखते हैं। इसमें भी बज रहा है और इसमें हो गया दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक एक सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। नमस्कार।